ये है दुनिया का सबसे खतरनाक जॉन डियर ट्रैक्टर और अभी ये घूम कर आएगा। और ये बिल्कुल भरने के लिए तैयार है। और यहाँ पर अर्श मैदान में आ चुके हैं। अर्श इधर देख, इधर देख अर्श, अर्श इधर। ये है अर्श, ये अभी मैदान में उतर चुके हैं जॉन डियर ट्रैक्टर के साथ। ले चलने दे ट्रैक्टर तेरा, चलने दे। और ले ये ऐसे चलाएगी अर्श ट्रैक्टर को। और अर्श डेंजर तरीके से ट्रैक्टर को चला रहे हैं। ओ ट्रैक्टर का एक्सीडेंट कर दिया अर्श ने और फिर से घुमाया ट्रैक्टर अर्श ने। और ये आ रहे हैं अर्श, आने दे। ये आ रहा, ये आ रहा। ये सबसे खतरनाक ट्रैक्टर है, मजबूत पहियों के साथ ये ट्रैक्टर।